अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कहाँ से आए हैं आप? जी पाकिस्तान जेलम से, वैसे मैं फ्रांस से स्पेशल आया हूँ। अच्छा, इसीलिए फ्रांस से स्पेशल इलाज के लिए आए इलाज हैं? के लिए मसला क्या था आपका? मसला मुझे ये बाजू में पेन था। फ्रोजन शोल्डर था? जी हाँ। अच्छा, सर्विकल। सर्विकल स्पाइन में इश्यू था? या ठीक है, डिस्क हर्निएशन थी ना जी आपकी? जी जी। जी, तो हमारे पास आप कब आए हैं? 2 दिन पहले। अच्छा, तो अब आप क्या फील कर रहे हैं, मतलब जो आपने जो देख के आए हैं वो रिजल्ट्स मिले नहीं मिले आपको? उससे बेहतर मिले हैं, जो देख कर आया उससे बेहतर मिले हैं। अच्छा। मैं तो बाकी जानने वाले या वो देखने वाले हैं उनको भी यही कहूँगा कि बगैर मेडिसिन, बगैर ऑपरेशन आपके पास आएँ तो इलाज करवाएं। अब आप 100 में से क्या फील कर रहे हैं, अब कितना बेहतर है? बाकी बॉडी तो 99, ये भी 95% है। बाजू भी ठीक है आपका? बाजू भी ठीक है। तो लोगों की अवेयरनेस के लिए आप कोई लोगों के मज़ीद अवेयरनेस मैसेज के देना लिए चाहें? यही है, बस मैंने ऑपरेट भी करवा कर देखा, लेकिन ऑपरेट से बेहतर है बगैर ऑपरेशन, बगैर दवाई यहाँ पर आएँ और डॉक्टर साहब से रब्ता करें तो अच्छा थैंक यू इलाज सो करवाएं। मच सर, अल्लाह आपको सेहत दे, बहुत शुक्रिया दुआ सर, में याद बहुत रखें। शुक्रिया। अल्लाह ताला और आपको जो सेहत दे। एहतियातें बताई हैं आपको वो भी करनी है। जी बहुत अभी आपने शुक्रिया। ये नहीं समझना कि आप बिल्कुल ठीक हैं, जो आपके अंदर डिस डिफ्यूज़ है उसको हील होने में भी टाइम लगेगा। जी शुक्रिया ठीक है सर, जी, ठीक थैंक है। यू सो मच, अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। ताला आपको सेहत दे सर। हाँ, थैंक यू।